जिसको खांसी ज़्यादा होती है, पुराने से पुरानी खांसी, भयंकर से भयंकर खांसी को ठीक करने के लिए आज मैं आपको उपाय बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, 2 इलायची लेनी है, उसको तवे पे गरम करके शहद के अंदर डुबा के और मुंह के अंदर रख लो। उसको धीरे धीरे चूसते रहो। आप इसको 2 बार करोगे दिन में तो पुरानी से पुरानी खांसी भी दूर हो जाती है। खांसी को दूर करने के लिए बहुत ही फायदेमंद उपाय है। इससे हमें बहुत लाभ मिलता है। धन्यवाद। ऐसे ही मेरी वीडियो को देखते रहे, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। ओम।